अस्सलाम वालेकुम। क्या आपके कोफ्ते भी बना पकाते वक़्त टूट जाते हैं या अंदर से इतने सख्त हो जाते हैं कि खाने का मज़ा ही ख़राब हो जाता है? अगर ऐसा है तो परेशान होना छोड़िए। मैं आज आपके लिए लाई हूँ ऐसी सीक्रेट रेसिपी जिससे बनेंगे आपके कोफ्ते ना सिर्फ मज़ेदार बल्कि जूसी, सॉफ्ट और टूटेंगे भी नहीं। तो चलें बिना टाइम ज़ाया किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कीमा मैंने पहले से बनवा के रखा हुआ था, तो आप भी कीमा जो है अगर आपके पास चॉपर है तो आप खुद बना लें, वरना आप बाहर से बनवा लें, ठीक है। उसके बाद मैंने 2 अदद ब्रेड के स्लाइसेस लिए, उसमें मैंने 2 से 3 टेबलस्पून दूध डाल के ना उनको सोक कर लिया था थोड़ा सा, और उससे चॉपर में डाल दिया। इसके साथ 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया, 2 से 3 हरी मिर्चें डाली हैं, हरा धनिया डाला है, और 1 अदद दरमियाने साइज़ की प्याज लेके ना उसको मैंने फ्राई कर लिया था। प्याज को आप कच्चा भी डाल सकते हैं। प्याज को आपने चॉप कर लेना है अच्छा सा, और उसका सारा पानी स्क्वीज़ कर लें और उसके बाद इसमें शामिल करें, ठीक है। उसके बाद इसमें कुटी हुई मिर्चें हैं, लाल मिर्च का पाउडर है, धनिया पाउडर है, नमक और हल्दी, बस ये चीज़ें मैंने इसमें डाल दी हैं। इसके बाद इनको सबको चॉप कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को चॉप कर लिया था। 1 किलो कीमा है, कीमे में फ़ैट है थोड़ा-सा, अगर फ़ैट नहीं है आपके कीमा में तो आप इसमें 1 टेबलस्पून घी या मक्खन का भी ऐड कर सकते हैं। और कीमा बहुत बारीक होना चाहिए, ये एक टिप है। और इसके अंदर आपने पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। पानी जो है ना वो आप पहले से इसको छलनी में रख दें, ताकि इसका सारा पानी जो है वो पानी निकल जाएगा तो कीमा जो है वो ड्राई हो जाएगा, तो इसके जो कोफ्ते हैं वो टूटेंगे नहीं। ये देखें, इस तरह से आपने कोफ्ते बना लेने, उनको अच्छी तरह दबाकर बनाएं ताकि इनके अंदर एयर ना रहे। अगर इनके अंदर एयर रहेगी तो जब आप इसे ग्रेवी में डालेंगे तो फिर ये टूट सकते हैं। और कीमा बहुत बारीक होना चाहिए। जब बाहर से बनवा लें उसे 2-3 दफ़ा मशीन से निकलवा लें, वरना खुद चॉपर में एक दफ़ा इसे निकाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपने इस तरह से सारे कोफ्ते बनाकर यहाँ चाहें तो इनको फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं। तो चलिए अब इनकी ग्रेवी तैयार करते हैं। हाफ़ कप मैंने ऑयल लिया और उसमें मैंने डाल दिया लहसुन अदरक का पेस्ट। तो लहसुन अदरक को फ्राई करना है ताकि इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए। और प्याज को ना मैंने पहले से फ्राई करके निकाल लिया था और उसे दही के साथ मैंने ग्राइंड कर लिया है। जब लहसुन फ्राई हो जाएगा हमारा तो इसमें डाल देंगे अब प्याज जो दही के साथ ग्राइंड किया था। बस इस मिक्सचर को, ये जो दही के साथ मैंने प्याज जो है ग्राइंड करके डाला है, इनको थोड़ी देर के लिए इनको भी फ्राई कर लेंगे। इसके बाद इसमें ड्राई स्पाइसेस जाएंगे, जिसमें है लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और नमक हस्बे ज़ायका डालेंगे। बस ये सारे स्पाइसेस डालने के बाद जो मसाले की भुनाई है ना वो बहुत अच्छी तरह से करनी है। मसाला अच्छा भुना हुआ होता है तो जब भी जो है वो सालन का जायका निकलता है। इसके बाद मैंने टमाटर जो है वो ग्राइंड करके रखे हुए थे, 2 बड़े टमाटर जो थे वो मैंने ग्राइंड करके वो इसमें डाले हैं। टमाटर डालने के बाद फिर से इसकी भुनाई करनी है अच्छी तरह से। टमाटर डालने के बाद 5 से 7 मिनट के लिए ना अच्छी तरह से इसकी भुनाई करनी है। टमाटर के साथ सारे मसाले भुन जाएंगे और ऑयल ऊपर आ जाएगा, तो यहाँ पर जो हमारा मसाला है, हमारी ग्रेवी है, वो बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें एक एक करके कोफ्ते ऐड करने हैं। और जो कोफ्ते हैं ना डालने के बाद इसमें 5 से 7 मिनट चम्मच बिल्कुल भी नहीं चलाना, किसी भी कपड़े से पकड़ के ना तो पतीली को अच्छी तरह से हिला लें। और जब कोफ्तों का कलर चेंज हो जाएगा तो फिर हम इसमें हस्बे ज़रूरत जितना पानी या शोरबा आपको चाहिए उतना पानी इसमें ऐड कर देना है। और ये याद रखिएगा कि इनको डालते साथ ही इसमें चम्मच बिल्कुल भी नहीं चलाना। आप बस इसे कपड़े के साथ पकड़ के पतीली को हिला दें अच्छी तरह से 2 से 4 दफ़ा, और 5 से 7 मिनट इनको पकने दें ताकि ये अच्छी तरह से सेटल हो जाएं। जब ये थोड़े सख्त हो जाएंगे, सेटल हो जाएंगे, तो फिर आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मसाला जो है कोफ्तों के साथ अच्छी तरह से भुन चुका है। कोई भी कोफ्ता देख लें नहीं टूटा। और मैंने इसकी बाइंडिंग के लिए इसमें सिर्फ ब्रेड डाली है और इसमें मैंने कोई चीज़ भी शामिल नहीं की। भुने हुए चने का आटा भी आप इसमें 2 से 3 टेबलस्पून डाल सकते हैं। और भी कोई चीज़ें इसमें डाली जाती हैं, अंडा भी डाल सकते हैं तो अंडा भी डाल लें, कोई मसला नहीं है। लेकिन मैंने बनाए हैं बिल्कुल आसान तरीके से। आप इसमें ब्रेड शामिल कर देंगे तो बहुत सॉफ्ट बनते हैं और टूटते भी नहीं। और अगर आप चाहें तो आप जो चने होते हैं बगैर छिलके वाले वो ले लें और उनको ग्राइंड कर लें, उनका पाउडर बना के भी शामिल कर सकते हैं। तो पानी डालने के बाद बस इन्हें 15 से 20 मिनट हल्की आंच पर इनको पकने दें। और उसके बाद ये देखें जी, हमारे बहुत ही लजीज मज़ेदार नरम जूसी कोफ्ते जो हैं वो रेडी हैं, बिल्कुल भी टूटे नहीं, बहुत मज़े के बने हैं, बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी है, और आप भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। और आप भी मुझे बताना ज़रूर है कि आप कोफ्ते जब बनाते हैं तो आप उसकी बाइंडिंग के लिए उसमें क्या ऐड करते हैं। और इसमें लास्ट में मैंने इसमें डाला था 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, और उसके अलावा हरी मिर्चें और हरा धनिया डालें और गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर ज़रूर करें, और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।